चालू कराने के लिए 499 रुपए का चार्ज हर महीने देना होगा और ये आपके अकाउंट से काट दीवाने दहेज में बर्तन इसलिए लेके आई थी तो उन पर चम्मच से निशान डाल दो। अब बजाई तो सैनिटाइजर मास्क हम लोगों को पता है उन्हें कोरोना से डर होगा। Our health minister and each and every stop कौन वही हैदराबाद में भी ऐसे रोना हुई है जब हमारे के टाइम हॉस्पिटल्स और दिक्कत है पॉपुलेशन में उसकी तो मेरी इम्यूनिटी अच्छी है और पर्दा तेरा हमें नहीं मंजूर सावरे हमें नहीं हमें नहीं हमें नहीं दीवानों से क्यों दूर सावरे हो बैठा हो बैठा हो बैठा मैं भी तो आया दो कदम दो कदम मैं भी तो बढ़ाइए आ गए तेरे दीवाने जरा पर्दा हटाइए। से प्रार्थना है कि मेरी विनती को सुनो, पूरे घर को ले डूबोगे, पूरे मोहल्ले को भी ले डूबोगे, क्योंकि जिसको कोरोना वायरस हुआ ना वो 10 सेकंड या 15 सेकंड से ज्यादा अपने सांस को रोक नहीं पाएगा। सच्चाई क्या है मैं आपको बताऊं क्योंकि जी का आरोप हुआ तब बोला गया फिर भी मेरा मन को वो में ये हुआ कि नहीं इसलिए में क्या हो गया कोई आपको हमें तुमसे मोहब्बत हमें है
थैंक यू मोदी जी, जो इतना आसान नाम है। गली में 2 रुपए किलो आलू, हमारा वहाँ भी जाने का मन करेगा, पर वहाँ भी दहेज में बर्तन इसलिए लेके आई थी कि तुम मुझे चम्मच से निशान डाल दो। अब बजे जरा नजरें मिलाइए, कोरोना नहीं है, हम लोगों को पता है। उन्हें कोरोना से डर होगा। कोरोना हमारे कुरान से निकला है। देखिए ना कोनी और बाबूड़ा दिखे कोनी अभी जो कहते हैं वो फलाना आते कोई भी हो राजपूत तो पिया नहीं हेलो कोरोना को झाड़ो हेलो कोरोना को झाड़ो ये थारे खेत में एक झूपड़ो भी मैं एक बड़े रिचन तेड़ रहा यहाँ तब आज ही कोरोना रुपया है पिछा बेट दिमाग रह गया। हेलो अरे जगह में चुप करो पड़ गया वो चाल लोग हो मेरा अब हे मेरा अब दीदार की तमन्ना, मुझे तेरा इंतजार है, मुझे अब हे मुझे अब हाँ मुझे। SDM सारे बड़े से बड़े सारे अधिकारी तैनात हैं, हेल्थ मिनिस्टर एंड ईच एंड एवरी स्टाफ। पाप आ गया इसका। कौन वही है। इस तरह रह रह के हमें इस तरह क्यों ना फिर बताओ कि कहाँ लिखा है कुरान मजीद में कि जो ये बाउंड्री किसके ये कौन लोग भाई जरा पर्दा हटाओ। हैदराबाद में जो ऐसे रोना हुई है कभी वो मीटिंग के टाइम इसे चालू कराने के लिए 499 रुपए का 4 महीने देना होगा और ये आपके अकाउंट से काट दिया प्रॉपर्टी जाएगा। ये समझ क्योंकि वायरस की जो आउटर लेयर है जिसमें उसका RNA मटेरियल सुरक्षित पुरानी हो तो भी चलेगा। कोई लोग पुराने साबुनों को करो पूरा बाके बिहारी करो हे करो हे करो चित्र विचित्र को अपने प्रेम का अपने प्रेम का अपने प्रेम का चित्र विचित्र को अपने प्रेम का पागल बनाइए। चित्र विचित्र को अपने प्रेम का पागल बनाइए। आ गए तेरे दीवाने जरा पर्दा हटाइए। Closer analysis of the satellite image, a poem which also refers to a magic bridge. In an area where there's shallow waters, sand How these stones got here is a mystery. Scientific analysis reveals the rocks are These results suggest the structure in the satellite image building such a long bridge would have been a superhuman achievement.